किसी पैसे वाले पेशेंट को एक किडनी बेच दूंगा, बहुत पैसे आ जाएंगे। फिर एक आंख बेच दूंगा और पैसे आ जाएंगे। ऐसे करके सारा शरीर बेच दूंगा मैं। इसी में मैं तिवारी का कर्जा चुका के अपने पापों का प्रायश्चित पूरा करूं। मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला। तू बाबूराव के लिए अपना किडनी बेचे, देव मानुस निकला रे तू। देव। मैं अपनी किडनी की बात नहीं कर रहा हूँ, आपके किडनी और आंखों की बात कर रहा हूँ। क्या मायला? बाबूराव कसं राहिले